दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर विमल छाजड़ है। आज आपको बताऊंगा खांसी के बारे में, जिसको कॉफ बोलते हैं। कॉफ को अगर हम मेडिकली बोलें तो बोलते हैं बहुत फास्ट और बहुत स्पीड से आप खांसी कर रहे हैं। इसमें क्या चीज निकलती है? इसमें फॉरेन पार्टिकल, जितने भी जर्म्स हैं, जितने इरिटेंट हैं, म्यूकस है, फ्लूइड है, ये सबको फोर्स्ड एक्सपेल्शन कर रहे हैं, आप रैपिड एक्सपल्सन कर रहे हैं। इसको कॉफ बोला जाता है। होम रेमिडीज क्या क्या है? सबसे अच्छा है हनी। आप शहद को आप चाटिए एक चम्मच में लेके, ये हमारे पूरे सोर थ्रोट को काफी ठीक करता है। अच्छा, हनी के संग थोड़ा हर्बल टी भी मिला सकते हैं, वार्म वाटर। अगर आप खाली गर्म पानी लेके चूसते रहेंगे उसमें भी होगा। अच्छा, जिंजर जो है